नाश्ते में क्या खाओगे? आलू के पराठे। आलू के पराठे। हैं? आलू के पराठे? अरे अभी अभी तुम्हारी तबीयत ठीक हुई है, तुम कुछ हल्का खाओ ना। मैं तुम्हारे लिए सैंडविच बनाती हूँ। नहीं आलू के नहीं आलू के पराठे। एक भी तो तुम पूरा खा नहीं पाते, फिर पूरा खाना पड़ेगा। हैं? यस। अरे एक मिनट,